मजा आ गया। अरे हेलो गाइस, दिस इज सकलेन एंड मेरे साथ है ना, आज लग रहा हूँ ना ज़्यादा एनर्जी में। भाई साहब आज जो वीडियो है ना, मज़ा आने वाला भाई साहब। आज की वीडियो अगर पूरी देख लेना, पूरी ठीक है ना, आज की वीडियो पूरी देख लेना, क्योंकि भाई साहब इस वीडियो में ना ऐसी ऐसी बाइकें हैं ना, ऐसी ऐसी बाइकें जो देख के पागल हो गया था मैं, तो तुम भी होने वाले हो, ठीक है। और मतलब डुकाटी, हायाबूसा, ऐसी ऐसी बाइकें उस शॉप पे जहाँ हम जाने वाले हैं, ठीक है। बहुत हार्ले हैं और क्या नाम है, CBR है, बहुत अच्छी अच्छी बाइकें हैं यार, बहुत तगड़ी तगड़ी बाइकें हैं वहाँ पे शॉप पे। अभी तक आज तक किसी ने भी वीडियो नहीं बनाई है, हम बनाने जा रहे हैं वहाँ पे, ठीक है। फर्स्ट यूट्यूबर हैं जो वहाँ पे वीडियो बनाने जा रहे हैं, ठीक है। अभी तक वहाँ पे कोई वीडियो बनी नहीं है, किसी ने बनाई नहीं है वहाँ पे वीडियो, तो वहाँ की वीडियो देखना ज़रूर। करोल बाग में ही है, ठीक है। करोल बाग में ही एक शॉप है जिसका क्या नाम, थोड़ा हटके एक बढ़िया सा शोरूम वगैरह है, वहाँ की है वीडियो, ठीक है। तो वहाँ पे वीडियो बनाएंगे और दिखाता हूँ सबको, आपको सारा कुछ। और ये देखो जिम कॉर्बेट, हमारा छोटा जिम कॉर्बेट। हाँ तो गाइस, वीडियो को अब लाइक कर देना, शेयर करना अपने दोस्तों में, सब्सक्राइब कर देना और सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना। ये नहीं कि खरीदनी हो जिसको उसी को शेयर करना, सबको मार देना यार। क्या पता कभी किसी के पास पैसे आ जाए, ज़्यादा खरीदने चला जाए, हैं भाई। तो यार शेयर कर देना वीडियो को और सब्सक्राइब कर देना हमारे चैनल को। और जो भी कुछ दिक्कत हो करे, कुछ पूछना वगैरह, तो कमेंट कर दे करो हमें, हाँ, हम उसका आंसर करेंगे। किसी की शॉप है अगर बाइक वगैरह की, या किसी ने नई बाइक ली है, तो हमें DM करके बताओ, और क्या नाम है, इंस्टाग्राम पे और यहाँ पे मैसेज करो नीचे, तो हम उसकी बाइक का रिव्यू देंगे, ठीक है। और जहाँ भी हम जाते रहते हैं उसकी स्टोरी डालते रहते हैं, तो हमें इंस्टा पे फॉलो कर लेना, हाँ, स्टोरी देखने के लिए, और जो भी होता है हम बस पे बता देते हैं। हाँ ठीक है भाई, चलते हैं वहाँ पे और सारा कुछ दिखाते हैं फिर। हाँ तो गाइस, आज आए हुए हैं हम सरस्वती मोटर्स। मार्केट में है एक शॉप, उसकी दूसरी शॉप में यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे सारी सुपर बाइक्स की वो है, मतलब कलेक्शन है, बहुत बढ़िया कलेक्शन है। अंदर चल के आपको सारा दिखाता हूँ, ठीक है। बहुत बढ़िया बढ़िया बाइक खड़ी है, देखो हार्ले डेविडसन वगैरह खड़ी है इधर, ठीक है। इधर ये देखो हायाबूसा खड़ी है रेड एंड ब्लैक में, ठीक है। और भी बहुत बढ़िया बढ़िया बाइक है अंदर, सारी दिखाता हूँ आपको, ठीक है। चलो फिर अंदर चलते हैं। ये देखो गाइस, यहाँ आ गए हम, अब चलते हैं अंदर, देखते हैं। डुगाटी मॉन्स्टर। हाँ तो भाई ये कौन सी है? डुगाटी मॉन्स्टर 796। डुगाटी मॉन्स्टर 796 कौन सा मॉडल है भाई ये? 2013 मॉडल है। 2013 मॉडल। और यार क्या बेहतरीन बाइक लग रही है कसम से। ठीक है, बहुत बढ़िया बाइक है। और इसमें कुछ खासियत भाई, इसमें कुछ खासियत, इसमें एग्जॉस्ट लगे हैं, एग्जॉस्ट लगे हैं, SC प्रोजेक्ट, ठीक है। और देखो इंजन देखो भाई, एंड यार बहुत बढ़िया मतलब इसका फिगर है, ये देखो दूर से। अपने नहीं है। मजा आ गया। भाई ये थी इसकी आवाज़, ठीक है। आवाज़ नहीं थी, ये कुछ और ही था। और क्या प्राइस है भाई इसका?
इसका प्राइस है 5,75,000। 5,75,000 इसका प्राइस है, ठीक है गाइस। और बहुत बढ़िया है। ज़्यादा चली, कितनी चली हुई है भाई? ये चलिए 4,000। 4,000 चली है। बहुत चली हुई भी नहीं है यार, बहुत बढ़िया बाइक है, ठीक है। कंडीशन भी बहुत बढ़िया है यहाँ की। अगर लेना चाहो आके ले सकते हो, चेक करना चाहो आके, एड्रेस पे मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आके चेक कर सकते हो, ठीक है। ये 2016 मॉडल है। ये आपको पड़ेगी 6.25 की। ये देखो गाइस CBR, कितना सीसी है भाई ये? 650। 650 सीसी, ठीक है। और कौन सा मॉडल है? 2016 मॉडल है। कितने की पड़ेगी ये? ये पड़ेगी 6.25 की। 6.25 लाख की है, देखो। एग्जॉस्ट देखो उसके, इंजन वगैरह देखो। इसकी अब साउंड सुनाते हैं कैसा है। बहुत बढ़िया गाइस, इसकी बहुत बढ़िया साउंड है, ठीक है। यहाँ से आके ले सकते हो आप, बता दिया आपको रेट वगैरह, और देखना चाहो आके देख सकते हो, ठीक है। ये देखो गाइस हायाबुसा, फ्रंट से लुक देखो इसका। ये कौन सा मॉडल है भाई? ये 2007 मॉडल है। 2007 मॉडल है। और है कितने की है? ये है 5 लाख। 5 लाख की। 2197। लाख की है, 5 लाख। 5 लाख, सॉरी 5 लाख की है। इसकी अब आवाज़ सुनाते हैं। CBR हाइब्रिड, ठीक है। ये देखो इसका अंदर का पूरा। कौन सा मॉडल है भाई? ये 2014 मॉडल है। 2014 मॉडल है ये। और है कितने की भाई है? प्राइस क्या है इसका? 11.5। 11.5। ₹11.5 लाख की है गाइस ये। VIP नंबर। बहुत बढ़िया है। अब इसके सुनाता हूँ। भाई साहब मज़ा आ गया कसम से, बहुत बढ़िया बाइक है यार, बेहतरीन बाइक लग रही है ना। $3 लाख इसमें एसेसरीज है। ये देखो गाइस, ये हार्ली डेविडसन
कौन सा मॉडल भाई ये? 2015 मॉडल है। 2015 मॉडल है। ये देखो एक्सेसरीज़ बहुत बढ़िया बढ़िया लगी हैं इसमें, ये देखो अलग अलग से। ठीक है, करीब 3 लाख 3.5 लाख की अलग से एक्सेसरीज़ लगी हैं इसके अंदर। कितने का है भाई, प्राइस क्या है इसका? इसका प्राइस है 5.5। 5.5 लाख। 5.5 लाख इसका प्राइस है। ये एक की का है साइड में, हार्ले का साइड में ही होता है। अलग व्हील देखो इसके, डिस्क वाले डिस्क लगा हुआ है इसमें। इंजन देखो कितना भारी है। और VIP नंबर है 7000। इसकी सुनते हैं आवाज़। मज़ा आ गया भाई, सब मज़ा आ गया। ये देखो गाइस, ये है 2016 मॉडल। ठीक है, हार्ले का। और ये कितने की पड़ेगी भाई? ये पड़ेगी 6.25 की। 6.25 लाख की पड़ेगी है। ठीक है, इसमें भी अलग से काफ़ी मॉडिफिकेशन हुई है। 2016 मॉडल। और यार बड़ी बढ़िया कंडीशन है, मतलब कंडीशन यहाँ पे हर बाइक की बहुत बढ़िया मिलेगी। ये देखो, चाहे हार्ले डेविडसन में ले लो, चाहे हायाबुसा ले लो, CBR ले लो, डुगाटी मॉन्स्टर ले लो। ठीक है, सबकी कंडीशन बहुत बढ़िया होगी। और क्या ना, देख लो, आपको आना है यहाँ पे लेना है अगर तो आ सकते हैं आप। ठीक है, सरस्वती मोटर्स नाम है शॉप का। एक अंदर शॉप है मार्केट में। ठीक है, अभी उसका एड्रेस मैं डिस्क्रिप्शन में डालूँगा, देख लेना। आना यहाँ पे ले लेना अगर आपको लेनी हो। ठीक है, और चलो फिर देखते हैं इसकी आवाज़। ये आ गई एक्टिवा प्रो। इसकी है ना। ये कौन सा मॉडल है भाई? ये 2014 मॉडल है। 2014 मॉडल। 3.5 की। 3.5 लाख की। कितनी चली हुई होगी भाई? डिस्क ब्रेक इसमें अलग 4.5 4,500 की चली है। ठीक है, साइलेंसर देखो बहुत हैवी है इसका, बहुत हैवी साइलेंसर है। ठीक है, मोटा। और VIP नंबर है इसमें। बहुत बढ़िया बाइक है भाई ये। टायर मेरे इसके कौन सी है भाई? हार्ले डेविडसन की नाइट रॉड। नाइट रॉड। हार्ले डेविडसन की नाइट रॉड। कौन सा मॉडल है भाई? ये 2012 मॉडल है।
2012 मॉडल है। कितने की है ये? 9 लाख। 9 लाख की। VIP नंबर है इसमें शायद, 6677। और ये लग रही है सबसे बेस्ट। बैलेंसर देखो इसकी, सेंसर, और ये देखो सेंसर है। और गाइस अगर इसकी टंकी मिल जाए ना, जहाँ से पानी भरा जाता पानी कह रहा हूँ, तेल भरा जाता है, पेट्रोल, ठीक है, तो बता देना मेरे को। मिलेगी नहीं वैसे, अगर कभी देखी ना हो तो, और ना मिले तो मैं बता देता हूँ फिर। यहाँ से डलता है इसका पेट्रोल, ठीक है। ये डबल साइलेंसर है। हार्ले डेविडसन स्पीकर वगैरह तो लगे हुए हैं इसमें हार्ले के, ठीक है। और क्या क्या इसमें भाई अलग? एग्जॉस्ट लगे हैं, बैकगार्ड है, बैकग्राउंड है, स्पीकर है। अच्छा, स्पीकर लगे हुए हैं, एग्जॉस्ट लगे हुए हैं, VIP नंबर है, डबल एट। साइड से देखो इसको। तो गैस 5.25 लाख की है, ठीक है, और 2014 मॉडल है, ठीक है। और ये देखो इसकी वॉइस सुना दो थोड़ी। हाँ तो गाइस अब इस वीडियो को समाप्त करते हैं। ख़त्म हो चुकी है वीडियो। लाइक कर देना वीडियो को, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना, और क्या क्या होता है सब कर देना, जितना कुछ जो मर्जी आए वो करना है ना, जो मर्जी आए वो कर देना, लेकिन कुछ करना ज़रूर ठीक है, बस एक चीज़ छोड़ के ठीक है। तो इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। अपना भाइयों को चैनल है भाई